हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्मॉली किचन। तो आज हम बनाएंगे वेजिटेबल पुलाव का पराठा। तो देखिए हम इसे कैसे बनाते हैं और क्या क्या चाहिए हमें इसके लिए। मैंने नॉर्मल आटा लिया है और एक बड़ा चम्मच मैंने लिया है वेजिटेबल पुलाव। वेजिटेबल पुलाव में सारे वेजेस होते हैं, सारे गरम मसाले होते हैं, तो इसमें कुछ भी स्पाइसेस अलग से नहीं डालना हमें। सिर्फ आटे में जो फीकापन है उसको डालने के लिए हमने नमक लिया है, चौथाई चम्मच नमक, चौथाई चम्मच चाट मसाला, चौथाई चम्मच सौंफ का पाउडर, चौथाई चम्मच धनिया का पाउडर, चौथाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, चौथाई चम्मच जीरे का पाउडर, चौथाई चम्मच अजवाइन, एक छोटा चम्मच मैंने लिया है प्याज और धनिया स्वाद अनुसार, हरी मिर्च स्वाद अनुसार। आपको जितना चाहिए आप उतना डाल सकते हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका हम बनाएंगे पराठा। इस पुलाव को मैं हल्का सा कूट लूँगी ताकि ये अच्छा से मिक्स हो जाए सब में। बड़ी अच्छी फ्लेवर आ रही है जो पुलाव में हमने गरम मसाले डाले थे, बहुत अच्छी खुशबू है उसकी। इन सबको हम अच्छा से मिक्स कर लेंगे। ये पुलाव बहुत ही टेस्टी लगता है, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा। ये मेरे पापा का फेवरेट है, बचपन से देखते आ रही हूँ उनको ये पराठा खाते हुए, तो मैंने सोचा आज आप लोग के साथ भी शेयर किया जाए ये पराठा। इस पराठे के अंदर ये सारी स्टफिंग डाल दूँगी मैं और इसका पराठा हम बेल लेंगे। अब इसमें मैं घी लगा लूँगी। जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ, आप स्मॉल पोर्शन में खाएं लेकिन अच्छा खाएं। इसको हम फ्लिप कर देंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं पराठा रेडी हो गया है और हम गैस का फ्लेम करेंगे बंद और इसकी करेंगे हम प्लेटिंग। जैसे कि आप देख सकते हैं पराठा रेडी है और ये काफ़ी क्रिस्पी है, देख सकते हैं काफ़ी क्रिस्पी है ये। तो इसे हम सर्व करेंगे पुदीने के रायते के साथ में। बहुत टेस्ट अच्छा आता है इसका पराठे का पुदीने के रायते के साथ में। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको पराठा कैसा लगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, अपने फ्रेंड्स से शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल का आइकन जरूर दबाएं।